الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. درس قرآن مجید میں آپ سب کا تہ دل سے خیر مقدم ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے آپ سبھی لوگ؟ اللہ رب العالمین کی ذات بابرکات سے امید ہے کہ آپ سب بخیر و عافیت ہوں گے, اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ آپ کو مزید عافیت نصیب کرے, بہت حفاظت کرے, ہر مہلک امراض سے آپ کی حفاظت کرے, کرونا وائرس سے آپ کی حفاظت کرے, اور آپ کے صحت کو اچھی رکھے, دنیا اور آخرت دونوں میں کامیابی اور سربلندی نصیب کرے. آمین. تو درس قرآن مجید میں جو ریگولر دیکھنے والے ہیں ان کو اچھی طرح سے پتہ ہوگا کہ سورہ بنی اسرائیل چل رہی تھی, اور سورہ بنی اسرائیل کے ہم لوگ 59 آیات مکمل کر چکے تھے, اور آج سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 60 آن ورڈز ہونا ہے انشاءاللہ. لیکن جیسا کہ معمول ہے کہ ایک ہفتے پہلے کا ریویژن دے دیا جاتا ہے تاکہ جو نئے آڈینس ہیں, جو نئے لوگ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب اور فیس بک پر, ان کو بھی ریوائز ہو جائے, ان کو بھی ردم سمجھ میں آ جائے, اور جو لوگ ہر ہفتے دیکھتے ہیں ان لوگوں کو بھی یاد آ جائے پھر سے. تو جیسا کہ لاسٹ ویک آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ بنی اسرائیل کے آنمبر 53-59 ہم لوگوں نے درس میں جانا تھا, تو ہم آپ کو ایک چھوٹا سا ریویژن دیں گے آیت نمبر 53-59 تک. سورہ بنی اسرائیل سورہ نمبر 17 آیت نمبر 53-59 تک. آیت نمبر 53 میں ہم نے جانا تھا, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. ترجمے سے کام چلاتے ہیں جلدی کرنے کی وجہ سے. آیت نمبر 53 میں جانا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا, اور آپ میرے بندوں سے کہہ دیجئے کہ وہی بات کہیں جو بہت اچھی ہو, یقیناً شیطان ان کے درمیان جھگڑا ڈالے گا, یقیناً شیطان انسان کا کھلا دشمن ہے. یعنی کانٹیکسٹ میں اگر دیکھیں تو کفار مکہ جو طرح طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کو ستا رہے تھے, پریشان کر رہے تھے, نہیں مان رہے تھے, تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم آیا کہ مسلمانوں کی طرف سے ایسی کوئی کمزوری نہیں جانی چاہیے کہ وہ ان کے غصے کا جواب غصے سے دے دیں, اور بات وہی کہی جائے جو بالکل بہتر ہو, اچھی ہو, حسن ہو. اور یہ بات ہمیشہ بھی داعی کو خیال رکھنی چاہیے کہ اگر سامنے والا تیش میں آ بھی گیا ہے تو داعی اپنا وقار مینٹینڈ رکھے گا اور سامنے والے کے حساب سے اس کے لیول پر جا کر اس کو جواب نہیں دے گا. اور یہاں پہ ریزن بھی بہت صاف بتایا گیا, نقصان جو اس کا ہے وہ یہ کہ شیطان انسان اور انسانوں کے درمیان تو جھگڑا ڈالنا چاہتا ہی ہے, یعنی تو وہ تو آپ برگلائے گا دائی کو بھی کہ وہ اس نے ایسا بھڑک کے بولا ہے تو تم بھی ایسے بولو, اور جب سامنے دائی سے بھی کچھ ایسی ویسی بات نکل جائے گی غلط انداز میں تو جو جس سے اس کا ایڈریس ہے اس کو موقع مل جائے گا بغض کرنے کا اور بات کو نہ ماننے کا. تو اس طرح سے شیطان تو چاہتا ہی ہے کہ آپس میں دشمنی ڈلوا دیں. تو ہمیشہ بات کرنی چاہیے تو اچھی عمدہ احسن بات کرنی چاہیے, خصوصاً دعوت کے کام میں ان جنرل ہمیشہ ان باتوں کا خیال رکھنا چاہیے.
आ नंबर 54 में हम लोगों ने जाना था, और तुम्हारा रब खूब वाकिफ है तुमसे, और अगर वो चाहे तो तुम पर रहम फरमाएगा, या अगर चाहे तो तुम्हें अजाब देगा, और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमने आपको उन पर दारोगा बनाकर नहीं भेजा। यानी अल्लाह ताला बेहतर जानता है कि किसके अंदर हिदायत को पाने की चाह है, ख्वाहिश मौजूद है, और किसके अंदर नहीं है। तो जिसको जिस हिदायत पाने की चाह होगी अल्लाह ताला उसे ज़रूर हिदायत देगा, और जिसके अंदर हिदायत पाने की चाह ही नहीं होगी तो उसको हिदायत नहीं मिलेगी। और अल्लाह ताला ने वाज़े कर दिया कि ऐ नबी हमने आपको दारोगा बनाकर नहीं भेजा है। तो जब रसूल दारोगा नहीं है, ज़िम्मेदार नहीं है, उनका वकील नहीं है, तो फिर आम मुसलमान कैसे हो सकता है? तो रसूलों का और दायान इस्लाम का काम है सिर्फ पहुंचा देना, पहुंचा देने तक का ज़िम्मा है, और वो सामने वाला हक पर आ ही जाए, ऐसी कोई ज़िम्मेदारी ना ही किसी रसूल और नबी पर कभी थी और ना ही दायान इस्लाम पर है। आ नंबर 55 में है कि और आपका रब खूब जानता है उसको जो कोई है आसमानों में और ज़मीन में, और हमने बाज़ अम्बिया को बाज़ बार फजीलत बख्शी है, और हमने दाऊद को ज़बूर अता की थी। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तकज़ीब कर रहे थे कुफारे मक्का, उनके लिए वाज़े किया जा रहा है कि तुम किसी भी तरह मेरे रसूल की जो फजीलत है उसको कबूल करने में तुमसे जो भी चीज़ आड़े आ रही है तो तुम ये समझ लो कि हमने तो उसे फजीलत दी है, हमने बाज़ रसूलों को बाज़ पर, बाज़ नबियों को बाज़ पर फजीलत दे रखी है, और तुम जो उसको कहते हो कि दुनियादार है, बाज़ारों में फिरता है, बीवी बच्चे हैं इसके, तो जान लो कि दाऊद अलैहिस्सलाम तो बादशाह थे, और उनको अल्लाह ताला ने फजीलत बख्शी थी, उनको ज़बूर अता की, उनको उनके साथ जब वो ज़बूर पढ़ते थे तो उनकी सराउंडिंग भी उनके साथ ज़बूर पढ़ती थी। तो इस तरह दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने फजीलत दी, और वो तो बादशाह थे, उससे बड़ी दुनियादारी किस किस की होगी जो बादशाहत का काम संभाले, पूरी रियाया की फ़िक्र करे। तो वाज़े कर दिया गया कि अल्लाह ताला का ये चुनाव है कि किसको अपनी नबुव्वत और रिसालत दे और किसको किस पर फजीलत बख्शे, ये अल्लाह ताला की मर्ज़ी है। तुम अपने तकब्बुर की वजह से जो रिजेक्ट कर रहे हो उसका उसका उसको ये रीज़न मत दो कि ये तो बाज़ारों में घूमता है और खाना खाता है वगैरह। आनम 56 में हमने जाना था कि अल्लाह ताला ने फरमाया आप कहिए कि उनको पुकार देखो जिनको तुमने उसके सेवा में आबूद गुमान कर रखा है, तो ना उन्हें कुछ इख्तियार हासिल है कि तुमसे कुछ तकलीफ़ को दूर करने का ही, और ना ही तुम्हारी हालत को बदलने का। यानी यहाँ पर शिर्क की तरदीद हो रही है कि जो माबूदाने बातिल आपने तराश रखी है उनको पुकार कर देख लीजिए, अगर वो आपकी पुकार को पहुँचें, आपकी ज़रूरत को पूरी कर सकें, या तो आप की तकलीफ़ को दूर करने पर कादिर हों, तो बताओ। ऐसा कोई भी नहीं है अल्लाह ताला के अलावा जो खुफिया पुकार को भी सुन सके और तकलीफ़ को दूर करने पर पूरी तरह से कादिर हो। तो यहाँ पर शिर्क की बहुत ज़ोरदार तरदीद हुई है और माबूदाने बातिल के ख़िलाफ़ बहुत ज़ोरदार बात कही गई। आनब 57 में हम लोगों ने जाना था कि वो लोग जिन्हें ये पुकारते हैं वो तो ख़ुद अपने रब के क़ुर्ब के मुतलाशी हैं कि उनमें से कौन उससे ज़्यादा करीब है, और वो उम्मीदवार हैं उसकी रहमत के और डरते रहते हैं उसके अज़ाब से। वाक़ईतन अल्लाह के आपके रब का अज़ाब चीज़ ही डरने की। तो इसमें हम लोगों ने जाना था कि जिनको जिनको अल्लाह ताला के अलावा माबूद बनाया गया है उन लोगों में से जो जो नेक लोग हैं, अम्बिया, फरिश्ते या औलिया, ये कैटेगरी, एक माबूदाने बातिल की कैटेगरी होती है कि वो बिल्कुल वजूद ही नहीं रखते थे, कभी उनकी हस्ती ही नहीं होती थी, कभी बिल्कुल इमेजिनरी है, वो उसकी बात नहीं हो रही है, उस शेर की बात यहाँ पर नहीं हो रही है। यहाँ पर किन की बात हो रही है? जो रसूल थे या फरिश्तों को अल्लाह ताला की बेटियाँ बना के बैठे थे वो, और जो औलिया हैं और थे। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जो इन अल्लाह ताला के अलावा इनको जो पुकारते हो तो वो तो ख़ुद अल्लाह ताला से डरते रहते हैं और अल्लाह ताला के क़ुर्ब की तलाश में रहते हैं। और यहाँ पे वसीला बवाना क़ुर्ब है, और अरबी ज़ुबान में वसीला का माना क़ुर्ब होता है, ना कि ज़रिया होता है। आनवा 58 में जाना था हम लोगों ने, और नहीं है कोई बस्ती मगर हम उसे हलाक करके रहेंगे रोज़े क़ियामत से कबल, या हम अज़ाब देंगे उसे बहुत ही शदीद अज़ाब।
और ये अल्लाह की किताब में लिखा हुआ है। तो इस आयत में हम लोगों ने जाना था कि हर एक को अपनी क़यामत सुग़रा यानी मौत तो आनी है, वो उसके लिए वो अज़ाब हो गई, और कभी अल्लाह ताला कुछ ऐसा आसमानी अज़ाब भी नाजिल कर देता है। और एक लतीफ़ इशारा इस यहाँ पर आर्मेगेडन यानी अलमलहमतुल उज़्मा की तरफ है, बहुत बड़ी जंग जो क़्यामत से पहले ज़रूर पेश आएगी, और हदीस में इसकी बहुत सराहत से तज़किरा आता है। आयत नंबर 59 में है कि और हमें नहीं रोका इस बात ने कि हम निशानी भेजें सिवाय इसके कि उनको झुटला दिया था पहले लोगों ने, और हमने कौम समूद को ऊटनी दी आंखें खोल देने वाली निशानी के तौर पर, तो उन्होंने उसके साथ भी जुल्म किया। और हम नहीं भेजते निशानियां मगर सिर्फ डराने के लिए। इस आयत में हम लोगों ने जाना था कि वो जो कुफारे मक्का की तरफ से बहुत बहुत बड़ी डिमांड थी मुजज़े की कि हमको अगर आप रसूल हैं तो हमको मुजज़ा दिखाइए, उससे पहले आपसे पहले जो रसूल आए उन्होंने मुजज़े दिखाए हैं। तो अल्लाह ताला ने यहाँ पर एक रीज़न दिया है मुजज़ा ना दिखाने का, हस्ती मुजज़ा। ऐसा नहीं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुजज़ा ही नहीं दिया गया, बहुत सारा दिया गया, उनमें से सबसे जो है अज़ीम मुजज़ा कुरान है। तो यहाँ पर अल्लाह ताला ने एक रीज़न दिया है कि जो मुजज़ा की उनकी डिमांड है उसको वो ना दिन दिखाने की क्या क्या रीज़न है। यहाँ पे बताया गया कि मुजज़ा जो नहीं दिखाया जा रहा है उनको, उसका रीज़न ये है कि इससे पहले भी तो मुजज़ात दिखाए गए, तो क्या वो सभी लोग ईमान ले आए थे? ऐसा नहीं हुआ था। तो यहाँ पर अल्लाह ताला ने उसका रीज़न दिया कि हमने समुद को भी तो मुजज़ा दिखाया था, बहुत हसी मुजज़ा दिखाया था, नाकतुल्लाह अल्लाह की ऊँटनी के तौर पर। तो वो लोग क्या समुद सब ईमान ले आए थे? तो इनकी डिमांड पर मुजज़ा नहीं दिखाया जाएगा। यहीं तक हम लोगों ने लास्ट वीक जाना था, और अब हम लोग बढ़ेंगे आज के दरस कुरान की तरफ, जो कि है सूरा बनी इसराइल की आया नंबर 60 ऑनवर्ड्स, 60 से आगे की तरफ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इज़ कुलना लका इन रब्बका अहाता बिन्नास, और जब हम आपसे कहते हैं कि आपके रब ने लोगों का अहाता किया हुआ है। वमा जअलना रुयल्लती अरैनाका इल्ला फितनतल लिन्नास, और नहीं बनाया हमने इस मुशाहिदे को जो हमने आपको दिखाया था मगर एक फितना लोगों के लिए। वशजरतल मलऊना तफिल कुरआन, और उस दरख्त को भी जिस पर कुरान में लानत वारिद हुई है। वनुखव्विफुहुम फमा यजीदुहुम इल्ला तुगयानन कबीरा, और इन बातों से तो हम उन्हें तंबीह ही करते हैं मगर ये तंबीह उनकी सरकशी में इजाफा किए जा रही है। अब ये आयत नंबर 60 में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि और अल्लाह ताला ने लोगों का इहाता किया हुआ है। इहाता जो मतलब लफ्ज़ है, मतलब घेरे में ले लेना। तो घेरे में ले लेना, पहले तो कॉन्टेक्स्ट समझिए कि कुफारे मक्का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत को झुठलाने और जड़ से उखाड़ फेंकने के दर पे थे। वो पूरी कोशिश में लगे हुए थे कि किस तरह मोहम्मद की दावत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नेस्त नाबूद कर दिया जाए, मिटा दिया जाए। तो एक तो नहीं मान रहे थे, दूसरा वो कोशिश में लगे हुए थे कि ये काम बिल्कुल बंद हो जाए। तो अल्लाह ताला को तो ये मंजूर ना था, अल्लाह ताला को तो अपना दीन पूरा कामिल करके रहना था। तो अल्लाह सुबहान व तआला ने उनको बार बार ये लफ्ज़ मक्की सूरतों में अहाता जो आया है, तो सूरह रौद में है और सूरह बुरूज में है, सूरह अम्बिया में है कि अल्लाह ताला ने अहाता कर रखा है। तो इसका मतलब मफहूम ये है कि वो जो चाहें वो कर गुजरेंगे, ऐसा नहीं है। अल्लाह ताला का दीन है और वो अपने दीन की सरबुलंदी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकात से उनकी वजूद से करना करना चाहता था, और वो उसने किया। तो लोगों को ये मतलब अल्लाह ताला ने ऐसी खुली छूट थोड़ी दी है, ठीक है, उनको मतलब चॉइस है, चॉइस की आज़ादी है कि वो जो चाहें अमल कर सकते हैं, लेकिन एक लिमिट तक ना।
अल्लाह ताला जिस चीज़ जिस उनके डिज़ायर को और जिस कोशिश को चाहता है सैंक्शन देता है और जिसको चाहता है नहीं देता है। तो जो कुफारे मक्का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत को बिल्कुल मिटा देने की कोशिश में लगे हुए थे, तो ऐसा बिल्कुल अल्लाह ताला को मंजूर नहीं था। अल्लाह ताला ने उनको अपने घेरे में ले रखा था और हमेशा हर इंसान को, हर पूरी दुनिया के लोगों को घेरे में ले रखा है, इहाता कर रखा है। इसका मतलब यही है कि अल्लाह ताला जो चाहे वो होता है, इंसान जो चाहे वो कर गुजरेगा, ऐसा नहीं है। तो देखिए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत पर इतनी इतना ज़्यादा मुखालिफत होने के बावजूद आपकी दावत फैल रही थी। एक टाइम मक्का में था कि चंद लोग ही ईमान लाए थे, लेकिन मदीना में जाने के बाद पूरा पूरा मंजर ही बदल गया और बहुत सारे लोग ईमान ले आए और बहुत ज़्यादा आपकी दावत फैल चुकी थी। और जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी मक्का से निकले भी नहीं थे, यानी कि ये जो सूरा नाजिल हुई है, सूरा बनी इसराइल, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मक्की दौर की आखिरी अय्याम में नाजिल शुदा सूरा, तब तक भी मक्का से बाहर दावत निकल चुकी थी। मक्का से बाहर खबरें पहुंच चुकी थीं और यहूद को खबरें पहुंच चुकी थीं और अतराफ मक्का ये रसूलुल्लाह की दावत पहुंच चुकी थी। तो अल्लाह ताला इहाता लोगों का किया हुआ है वाज़े कर रहा है कि तुम जो चाहो वो कर गुजरोगे, ऐसा नहीं है, बल्कि अल्लाह ताला ने तुमको एक घेरे में लिया हुआ है और ये दावत को अल्लाह ताला फैलाएगा और ये इस्लाम का नूर को पूरी तकमील तक पहुंचाएगा और तुम उसमें अपनी मर्जी से जो चाहते हो वो सब कर गुजरोगे, ऐसा नहीं है। ऐसा नहीं हो सकता कि तुम इस दावत को बिल्कुल उखाड़ कर फेंक दो। इहाता करने से एक पैंथिज्म फिलोसफी की तरफ भी लोगों का समाज जो है डाइवर्ट हो सकती है। लोग अगर इसको फ़लसफे में ले जाएं तो बोले अल्लाह ताला ने इहाता कर रखा है, मतलब गॉड इज़ एवरीवेयर इन ईच एंड एवरी पार्टिकल, तो उसको कहेंगे पैंथिज्म, एवरीथिंग इज़ गॉड। लेकिन ये फिलोसफी बदतरीन शिर्क है। एवरीथिंग इज़ गॉड, हर एक चीज़ खुदा है, मतलब जब हर खुद अल खुदा हर जगह है तो फिर वो हर एक चीज़ हर कण में है, तो फिर यहीं से शुरू हो जाती पैंथिज्म फिलोसफी कि एवरीथिंग इज़ गॉड। लेकिन ये बदतरीन शिर्क है। अल्लाह ताला ने अपने इल्म, अपनी कुदरत से पूरी कायनात का इहाता किया हुआ है, ना कि हर एक चीज़ में वो मौजूद है, बल्कि अपने इल्म से हर जगह मौजूद है, अपनी कुदरत से हर जगह मौजूद है, अपनी जो मर्जी है उससे हर जगह मौजूद है, ना कि वो हर कण में मौजूद है, ऐसा समझना। आगे का जो फिक्रा है वो ये कि और नहीं बनाया हमने इस मुशाहिदे को जो हमने आपको दिखाया था मगर एक फितना लोगों के लिए। अब ये मुशाहिदा कौन सी बात है? रुया लफ्ज आया है यहाँ पर। रुया ख्वाब को भी कहते हैं, लेकिन रुया सिर्फ ख्वाब को नहीं कहते, खुली आंखों से किए गए मुशाहिदे को भी रुकिया कहते हैं। तो ये इशारा है उसी की तरफ जहाँ से ये सूरा बिगिन हुई थी। अगर आपको अच्छी तरह से पता हो कि ये सूरा बिगिन होती है जहाँ से शुरू होती है वो कौन सा, इसरा मेराज का वाक़या से, तो वहाँ पर इसरा का तज़किरा है कि मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक ले गई अल्लाह ताला की ज़ात जो बहुत बाबरकत है। तो वो अब यहाँ पर मेराज का वाक़या है कि हमने उस मुशाहिदे को जो हमने आपको दिखाया था लोगों के लिए एक फितना बना दिया, लोगों के लिए एक आजमाइश बना दिया। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अपने मक्की पीरियड के आखिरी अय्याम में इसरा और मेराज के सफ़र पर गए थे। इसरा ज़मीनी सफ़र को कहते हैं जो मस्जिद अक्सा यानी मक्का से बैतुल मक़दिस की तरफ था ज़मीनी सफ़र, ये इसरा पार्ट कहलाता है, और इसीलिए इस सूरा का नाम सूरा इसरा भी कहा जाता है क्योंकि इसमें इसरा का वाक़या है। और मेराज उस सफ़र को कहते हैं जो हेवंस के लिए था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, आसमानों की तरफ। तो यहाँ पर जो रुया लफ्ज़ आया है, रुया का मतलब हो गया ना, मतलब ख्वाब में नहीं, ख्वाब में नहीं बल्कि खुली आंखों से जो मुशाहिदा कराया था आपकी, मतलब वजूद से जहाँ जो आपने मुशाहिदा किया था आप वहाँ मौजूद थे। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि को ख्वाब में अगर मेराज की कराई जाती तो फिर यहाँ पर कोई डिस्प्यूट ही नहीं होता कि
क्योंकि हमें तो पता नहीं कब एक सेकंड में इंसान कहाँ से कहाँ चला जा सकता है और कैसी भी अजीब चीज़ें देख सकता है। तो उसको पेश करने के बाद तो सामने वाला रिजेक्ट करने वाला नहीं था कि ख्वाब तो कोई को भी कैसा भी आ सकता, किसी को भी आता है, रसूल की क्या बात है, किसी को भी आता है। तो यहाँ पर जो रुया लफ्ज़ आया है वो आँखों से देखे हुए मुशाहिदे के मुतालिक आया है और दोनों में आना होता है रुया का। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जो हमने आपको मुशाहिदा कराया था वो लोगों के लिए एक फितना बना दिया, वो लोगों के लिए आजमाइश बना दिया। कैसे? देखिए, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात जाहिर की लोगों के सामने कि आपको रातों रात मस्जिद हराम से यानी मक्का से आपके घर से वहाँ बैतुल मक़दिस का सफ़र कराया गया, वहाँ आपने नमाज अदा की, फिर आसमानों की तरफ ले जाया गया, फिर वहाँ आपने जन्नत देखी, जहन्नम देखी, जन्नत की कई चीज़ें बताई और जहन्नम की कई चीज़ें बताई, सातों आसमान पे किसी किसी मुलाकात हुई, कौन कौन से नबियों से वो बताया, ये सारी चीज़ बताया। तो ये चीज़ तो लोगों के लिए तंबीह थी, एक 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 वार्निंग थी कि अभी भी तुम ईमान ले आओ, ये नबी सच्चा है और तुमको ऐसी बातें बता रहा है जो कहीं से भी खबर नहीं मिल सकती है सिवाय इसके कि अल्लाह ताला ही वाही के जरिए दे और उस इतना मतलब एक्स्ट्राऑर्डिनरी मुशाहिदा करा दे। तो ये उनके लिए एक दावत थी, लेकिन उन्होंने क्या किया उससे और भिदक गए, कहने लगे लो जी लो, अब रातों रात जो है मस्जिद अक्सा से मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक का सफ़र करके चले आए ये साहब इतनी दूर का, और आसमानों की सैर करके आए। तो तरह तरह से रिजेक्ट किया और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बहुत तमस्खुर किया, बहुत मजाक बनाया, बहुत सारी चीज़ें की और रिजेक्ट कर दिया। अबू जहल ने तो यहाँ तक किया कि मतलब ये तमाशा बनाया और लोगों को इकट्ठा करके मजाक उड़ाया। और इसमें सबसे सबसे ज़्यादा जो तेज़ी से ईमान लाने वाले इस मेराज के वाक़े पर थे वो कौन थे पता है? बताइए बताइए जी। हज़रत अबू बकर और अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हुम को उसी दिन से सिद्दीक का लक़ब मिल गया कि जैसे ही उनको पता चला कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात कही है तो कहा मोहम्मद ने कहा है तो सच्ची है। तो अल्लाह ताला की तरफ से उनको सिद्दीक का लकब नसीब हुआ कि फौरन तस्दीक कर दी, उन्होंने फौरन तस्दीक कर दी, ज़रा भी तवक्कुफ़ नहीं किया, ज़रा सा भी सोचने का टाइम नहीं लिया। इतनी बड़ी बात थी, वाकईतन ये गैर मामूली बात थी, लेकिन बिल्कुल भी उन्होंने टाइम नहीं लिया। तो ये हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अनु का ईमान था जो सिद्दीकियत पर फाइज़ हैं। तो बाकी लोगों को क्या हुआ कि एक फितना ही बन गया सब लोगों के लिए, जिसको नहीं मानना था वो और अड़ गया कि ये तो अजीब ही तमाशे वाली बात हो गई कि रातों रात इतना लंबा सफ़र जो कि एक हफ्ते में तय होता था वो इतनी जल्दी कैसे तय हो सकता है। एक हफ्ता क्या 15 दिन उस सफ़र में लगते थे बैतुल मक़दिस तक जाने में मक्का से, तो 15 दिन का सफ़र रातों रात कैसे हो सकता है और फिर आसमानों की सैर वगैरह। तो ये एक फितना बन गया, एक आजमाइश बन गया कुफार के लिए, ना मानने की के लिए, अड़ जाने के लिए एक और वजह बन गया। आगे फरमाया कि और उस दरख्त को भी जिस पर कुरान में लानत वारिद हुई है। ये दरख्त कौन सा दरख्त है? जी, जक्कूम का दरख्त। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मेराज से में जन्नत और जहन्नम का मुशाहिदा किया तो जहन्नम में उनको जक्कूम का दरख्त भी दिखाया गया, जिसका तज़किरा आपने आके लोगों से किया कि जक्कूम का दरख्त सो एंड सो टाइप का है और वो जहन्नम में उसकी जड़ें हैं और वो वहाँ निकलता है। तो लोगों ने क्या किया, कुफारे मक्का ने क्या मजाक बनाना शुरू कर दिया कि ये लो, ये तो आग पानी दरख्त सबको इकट्ठा करे दे रहे हैं, जहाँ पर आग हो वहाँ पर दरख्त कैसे उग सकता है, और ये बता रहे जहन्नम में पानी है तो जहाँ पर आग हो वहाँ पर पानी कैसे रह सकता है। तो उन्होंने
इस दुनिया में जो तबाई कानून हैं, फिज़िकल लॉज हैं, उसको उस दुनिया में से मतलब कंपेयर किया और उन्होंने समझा ऐसा नहीं हो सकता और रिजेक्ट कर दिया। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि उस शजरे मलऊना को भी हमने जिसमें जिसके मुतालिक कुरान में लानत आई है उसको भी हमने आजमाइश बना दिया। तो अबू जहल ने जानते क्या किया कि अबू जहल ने कहा कि लोगों मेरे लिए खजूर लाओ, लाया गया मेरे लिए मक्खन लाओ, लाया गया खजूर पर मक्खन लगा के खाया, कहा हमारे लिए तो यही जक्कूम है, मतलब मजाक उड़ाने के लिए कि अब जहन्नम में, और कहा कि जहन्नम में जहाँ आग है वहाँ दरख्त कैसे उग सकता है। तो अल्लाह ताला ने कहा कि इसको भी इनके लिए क्या बना दिया, जरिया आजमाइश बना दिया, यानी ना मानने का इनको एक और रीज़न इन्होंने बना लिया इसको कि जक़ूम के दरख्त जो रसूलल्लाह ने आकर बताया। और ये शजरे मलऊना जो कहा गया है कि इसमें लानत आई है कुरान में, तो ये शजरे तैयबा की ज़िद है। शजरे तैयबा क्या होता है, एक पाक दरख्त होता है जिसमें सब तरह के फ़ायदे होते हैं, कि उस वो सायादार होता है, उससे साय से लोग फ़ायदा उठाते हैं, और फिर वो फल देता है, उसके फल से लोग मतलब फ़ायदा उठाते हैं, और फूल देता है, उसकी खुशबू से लुत्फानंदोज़ होते हैं। तो इस तरह से जो शजरे तैयबा है तो उससे तरह तरह से लोगों को फ़ायदा होता है, लेकिन इसके बरअक्स शजरे मलऊना कहा गया जक्कूम के दरख्त को, क्योंकि उसमें किसी किस्म का खैर नहीं है, किसी किस्म की तैयबात उसमें नहीं मौजूद है। ये जहन्नम में लोगों को के खाने के लिए नहीं है, कि जहन्नम में जब लोगों को भूख लगेगी तो कुछ ना कुछ पेट भरने का होना चाहिए, तो वो मतलब जक्कूम का दरख्त है कि उससे खाना खाएंगे। नहीं, इस दुनिया पर उस दुनिया को कयास मत करिए, वहाँ पर लाइफ सर्वाइवल के लिए खाने की ज़रूरत नहीं होगी। लाइफ सर्वाइवल के लिए खाने की ज़रूरत इस दुनिया में है, उस दुनिया में खाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, और मौत नहीं आएगी वहाँ, भूखे रहने के बाद मौत आ जाए। असल में ये शजराए मालूना एक और अजाब की शक्ल में है, यानी कुफार जब भूख से बेताब होंगे तो जो उनको खाने के दिया जाएगा वो जक्कूम का दरख्त होगा, वो इतना कड़वा कसैला और जहरीला होगा कि उसको खाएंगे तो फिर उससे और ज़्यादा अजाब में मुब्तिला हो जाएंगे। जैसा कि सूरह दुखान सूरह नंबर 44 आयत नंबर 43 से 46 में मिलता है कि उसको खाने के बाद वो पेट में और खौलने लगेगा और उनको अजाब में मतलब और ज़्यादा इजाफा हो जाएगा उनके अजाब में। तो ये शजराए मालूना जो है वो हरगिज़ शजराए तैयबा नहीं है, और तो इसलिए कहा गया कि कुरान में जिसमें लानत वारिद हुई है, कहने का मतलब कि अल्लाह की रहमत से दूरी जिसको हो जाए उसको कहते ना लानत है। तो वो रहमत अल्लाह की रहमत का मजहर नहीं है, बल्कि अल्लाह ताला के अजाब का मजहर है। तो वो भी कुफार के लिए क्या बन गया, एक आजमाइश बन गया, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को झूठलाने की एक और वजह उनको मिल गई, और अपनी अपनी जो लॉजिकल आर्ग्यूमेंट्स उनके पास थे जो कि बहुत सिले थे और बहुत घाटे का सौदा था, वो आर्ग्यूमेंट देने लगे कि भाई ऐसी ऐसी बातें बता रहा है। फरमाया अल्लाह ताला ने कि हम तो उन्हें तंबी करते हैं मगर ये तंबी उनकी सरकशी में ही इजाफा किए जा रही है, यानी ये सारी चीज़ें उनके लिए तंबी थी, अल्लाह ताला ने उनका इहाता कर रखा है, वो देखें कि वो अपनी हद से आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेराज का सफ़र और शजरे जक्कूम की जो इन्फॉर्मेशन दी गई, वो सारी चीज़ें क्या थी उनके लिए, एक बहुत सारी वार्निंग्स थी, तंबी थी। लेकिन इस तंबी से फ़ायदा उठाने के बजाय, इस तंबी से वो ईमान वाले बन जाने के बजाय क्या और ज़्यादा बिदकने लगे और ज़्यादा अपनी तकदीब में और अपने कुफ्र में और भी बढ़ गए। तो यहाँ पर रुकू चेंज हो रहा है, अब आयत नंबर 61 हम लोग जानेंगे, लेकिन वो मज़मून बिल्कुल तब्दील हो रहा है। यहाँ पर आप देखेंगे कि किस्सा आदम और इबलीस है आयत नंबर 61 ऑनवर्ड्स, और वो रुकू पीछे वाला ख़त्म हो गया, ये नया रुकू है।
तो हम लोग आयत नंबर 60 पर आ जाते हैं। वही कुलना लिल मलाइकतिस जुदू लि आदम फसजदू इल्ला इबलिस। और याद करो जब हमने कहा था फरिश्तों से कि सजदा करो आदम को, तो उन सब ने सजदा किया मगर इबलिस ने नहीं किया। कौला अअसजुदू लिमन खलक़्त तीना, उसने कहा क्या मैं उसे सजदा करूं जिसे तूने पैदा किया है मिट्टी से। अब अल्लाह सुबहान तआला आदम अलैहिस्सलाम और इबलीस के वाक़या से वाज़े कर रहे हैं कि जो कुफार की बीमारी है ना, वो ये नहीं है कि उनको मुअज्जज़ा नहीं दिखाया जा रहा है जिसकी वजह से वो ईमान नहीं ला रहे हैं, बल्कि इनकी बीमारी कोई और है जो कि इबलीसी बीमारी है। वो अभी वाज़े कर देंगे आपको ये इबलीसी बीमारी कौन सी है। तो यहाँ पर इस नामे ये किस्से आदम और इबलीस इसलिए मशहूर है कि वो देख लें अपने आप को कि उनके अंदर इबलीसियत है, उनके अंदर शैतानियत है। वो जो प्रॉब्लम इबलीस को हुई थी वही प्रॉब्लम इनके दिल में भी है, वही गंदगी इनके दिल में भी है जिसकी वजह से वो ईमान नहीं ला रहे। ये तो हो गया कॉन्टेक्स्ट। फरमाया अल्लाह ताला ने कि और याद करो जो हमने कहा था फरिश्तों को कि आदम को सजदा करो, तो सबने सजदा किया मगर इबलीस ने ना किया। अब देखिए इबलीस जो वर्ड है वो बला से इबलीस उसे है जिसका माना होता है मायूस। तो इबलीस उसका असल नाम नहीं था, वो उसका सिफाती नाम है इबलीस, मायूस, अल्लाह की रहमत से मायूस। उसका असल नाम अज़ाज़ील था। तो ये अल्लाह ताला की रहमत से कैसे मायूस हो गया, मतलब जब अल्लाह ताला ने उसे धुतकार दिया तो वो अल्लाह ताला की रहमत से मायूस हो गया। अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाने से पहले ही ये वाजे कर दिया था फरिश्तों को कि आदम को के सामने सजदा करना होगा। पहली बात तो ये समझ लें कि ये आदम और इब्लीस का जो ये किस्सा है कुरान मजीद में 7 मकामात पर रिपीट हुआ है, और ये जो मकाम है ये बिल्कुल बिल्कुल मिडल है। इससे पहले 3 सूरतों में आ चुका, यानी सूरा बकरा में, सूरा आराफ में और सूरा हिज्र में, 3 बार इससे पहले आ चुका है और ये चौथी जगह है जहाँ पर आ रहा है। और 3 बार मुसहफ में इसके बाद आएगा, सूरा कहफ में, सूरा तौहा में और सूरा सौद में। ये 7 सूरतें हैं जहाँ पर आदम और इब्लीस का किस्सा बयान हुआ है। और ज़्यादा तफसील से सूरा बकरा और सूरा आराफ में है, बाकी मकामात पर भी है लेकिन उतनी तफसील नहीं है। लेकिन गौर करने की बात यह है कि हर जगह कुछ अलग रंग लिए हुआ है, अलग डायमेंशन से आता है, अलग पॉइंट ऑफ व्यू से अल्लाह ताला कुछ सिखा देता है उसे। तो इसमें बहुत सारी हमारे लिए टीचिंग्स हैं। गौर करने की बातें ये हैं कि अल्लाह ताला ने फरिश्तों से कहा सजदा करने के लिए कि आदम के आगे सजदे में गिर जाना। तो सजदा कौन सा है, ये इसमें भी डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है कि कुछ कुछ मुफस्सरीन का मानना है कि ये पूरा सजदा है, पूरा जैसे हम लोग सजदा करते हैं अपना फोरहेड ज़मीन पर रख देते हैं ये वैसा सजदा है। कुछ का मानना है कि ये सिर्फ झुक जाना है, ताज़ीम का सजदा है। ये अक्सर मुफस्सरीन का मानना है कि ये सजदा ताज़ीमी है, इबादत का सजदा नहीं है बल्कि सजदा ताज़ीमी है। ताज़ीम के लिए सजदा कुरान मजीद में 2 जगह पर मैंशनड है, एक तो ये किस्से आदम और इबलीस के इस नाम में आता है कि फरिश्तों और इबलीस से सबसे कहा गया था सजदा करने के लिए, और एक दूसरा आपको अच्छी तरह से पता होगा सूरह यूसुफ में आता है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों को जो कहा गया, जो यूसुफ अलैहिस्सलाम का ख्वाब सच हो गया कि वो सब लोग सजदे में गिर गए। तो ये गैरुल्लाह को सजदे का जो जिक्र मिलता है वो कुरान में सिर्फ ये 2 जगह से मिलता है। और जो मुफस्सरीन ये कहते हैं कि ये सजदा तज़ीमी सजदा है, वो वाज़े करते हैं कि अब उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तज़ीमी सजदा भी जायज़ नहीं रहा। ये पहले की उम्मतों के लिए जायज़ होता था लेकिन अब जायज़ नहीं रहा। एक ओपिनियन और भी है जो बहुत डिफरेंट है, वो क्या है कि कहा गया कि लिआदमा आदम
के सामने सब लोग ट्रांसलेट करते हैं आदम को सजदा करो, लेकिन एक और ओपिनियन ये है कि आदम की वजह से सजदा करो, ली आदमा बिकॉज ऑफ आदम अलैहि सलाम, टू आदम अलैहि सलाम ने, आदम अलैहि सलाम को नहीं, आदम अलैहि सलाम की वजह से अल्लाह ताला को। क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला ने इतनी अमेजिंग क्रिएशन, ब्यूटीफुल क्रिएशन बनाई थी, आदम अलैहि सलाम को इतना ख़ास बनाया था, तो उनकी खासियत की वजह से सजदा अल्लाह ताला को कि आदम को बनाया है इस वजह से सजदा करो। तो एक ओपिनियन ये भी एग्जिस्ट करती है कि चूंकि अल्लाह ताला ने आदम अलैहि सलाम को इतनी मतलब ब्यूटीफुल क्रिएशन और डिफरेंट क्रिएशन बनाया था, तो इस वजह से अल्लाह ताला को सजदा यहाँ पर कहा गया है, आदम को नहीं, आदम की वजह से। तो जब आदम अलैहि सलाम को अल्लाह ताला ने पैदा फरमाया भी नहीं था, तो तभी कह दिया था कि जब मैं बनाऊंगा तो तुम्हें सजदा करना होगा, जो कि कुरानी मजीद में ये बात दो मकामात पर आती है, सूरह हिज्र सूरह नंबर 15 और सूरह सात सूरह नंबर 38 में, सूरह हिज्र की आय नंबर 29 और सूरह सात की आय नंबर 72 में, फ़ैदा सवैतुहू व नफ़क्तु फ़ीही मिन रूही फ़क़ऊ लहू साजिदीन। जब मैं उसे पूरा बना चुकूँ और उसके नाक पलक संवार दूँ, उसे फाइनल टचेस दे दूँ, तो तुम और अपनी रूह में से फूंक दूँ, तो तुम सब उसके आगे सजदे में गिर जाना। फसजद अल मलाइकतु कुल्लुहुम अजमाउन, और तमाम के तमाम फरिश्तों ने सजदा किया जमा होकर। तो अब आपने देखा कि अल्लाह ताला ने अभी आदम अलैहिस्सलाम को बनाया भी नहीं है, और अल्लाह ताला कह रहे जब मैं बनाऊंगा फिर उसे फाइनल टचेस दे दूंगा तो फिर तुम सजदे में गिर जाना, तो और अपनी रूह में से फूंक दूंगा तो तुम सजदे में गिर जाना। तो ये पहले से ही मतलब प्लानिंग अल्लाह ताला की थी और फरिश्तों के आगे खोल दिया था पहले ही से। अब इसमें एक बात और गौर करने की है, वो ये कि अगर कोई मान रहा है कि ये सजदे ताज़ीमी है, तो याद रहे कि आदम खाकी को सजदा नहीं है, जब अल्लाह ताला ने मिट्टी का पुतला बनाया तो सजदे का हुक्म नहीं दिया। क्या कहा कि जब मैं अपनी रूह को फूंक दूँ, अपनी रूह में से फूंक दूँ, मेरी रूह ही, बाकायदा ये अल्फाज आए हैं, ये लफ्ज़ आए हैं कुरान में दो बार, ठीक है, फैज़ा अभी जो आपको आयत कोट की, हिज्र की और सौद की, फैज़ा सवैतु व नफ़ख़्तु फ़ीही मिन रूही, जब मैं उसे पूरा बना चुकूँ, उसे संवार दूँ और अपनी रूह में से फूंक दूँ, तो तुम सब सजदे में गिर जाना। तो अगर ये मान लिया जाए कि सजदे ताज़ीमी भी था, तो ये आदम अलैहि सलाम के खाकी वजूद को सजदा नहीं था, किसको था? रूहानी वजूद को सजदा था, जो अल्लाह ताला ने अपनी रूह उसके उनके अंदर फूंकी थी, उसके बाद सजदे का हुक्म था, ना कि ये कि जब खाली मिट्टी का पुतला बनाया था तो सजदे का हुक्म दिया था, नहीं, रूह को फूंकने के बाद ऑर्डर था कि फिर उसके बाद तुम सब सजदे में गिर जाना। तो ये आदम अलैहि सलाम का रूहानी वजूद था, जो जो औरों से उनको मुमताज़ करता है और दूसरों से अलग करके खड़ा कर देता है, कि अल्लाह ताला ने इंसान में, आदम अलैहि सलाम में अपनी रूह फूंकी है, जो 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 दूसरे लोग उससे महरूम है, और दूसरी खिलकत में अल्लाह ताला ने रूह नहीं फूंकी है। और जान को रूह पर कयास मत करिएगा, जान तो जानवरों के अंदर भी होती है और जिन्नात के अंदर भी है, लेकिन जान अलग चीज़ है, रूह मुख्तलिफ चीज़ है। तो जब अल्लाह ताला ने फरिश्तों को जो उनके साथ अजाज़ील जो इबलीस है वो भी साथ में था, उन सबको सजदे का हुक्म दिया, तो इबलीस ने इनकार किया। अब यहाँ पर एक कन्फ्यूजन आता है लोगों को कि क्या इबलीस फरिश्ता था, कि क्योंकि उसने फरिश्तों को सजदा करने का हुक्म दिया और इबलीस ने इनकार किया। तो नहीं, आप कुरान को समझने के लिए हमको कुरान हकीम की ही दूसरे मकाम से तफसीर मिलेगी। तो सूरह कहफ अगली सूरह जो है सूरह नंबर 18 आयत नंबर 50 में वाज़ेह किया गया है कि वो जिन्नों में से था। तो चूंकि कुरान खुद कह रहा है कि वो जिन था, तो वो जिन था, ना कि फरिश्ता था। तो इब्लीस ने क्या जवाब दिया कि क्या मैं उसे सजदा करूं जिसने जिसे तूने मिट्टी से पैदा किया है?
यानी ये अब उसकी बीमारी खुल के सामने आ गई कि आपने जिसको मिट्टी से पैदा किया है उसको आप बोल रहे हैं कि मैं सजदा करूं। और इससे भी वाज़े अल्फाज में सूरा आराफ सूरा नंबर 7 आयत नंबर 12 और सूरा सौद सूरा नंबर 38 आयत नंबर 76 में इससे भी वाज़े जवाब उसने दिया है कि अना खैरुम मिन खलकतनी मिन नारि व खलकतहू मिन तीन, कि मैं उससे बेहतर हूँ, आपने तो मुझे आग से बनाया है और उसको मिट्टी से। तो ये थी उसकी बीमारी। क्या किस बीमारी के बारे में हम इतनी देर से जिक्र करें? किब्र, उसके अंदर तकब्बुर छुपा हुआ था जिसको गोया अल्लाह ताला बाहर लाना चाहता था, उसे दिखाना चाहता था, जो बहुत पहले से छुपा रहा होगा लेकिन वो मंजरे आम पर नहीं आया था। क्योंकि सूरह बकरा में ये अल्फाज भी आते हैं ना कि हम जानते हैं कि तुम क्या दिखाते हो और क्या छुपाते हो। तो छुपाने वाली जो तकब्बुर है वो उसके अंदर था। तकब्बुर क्या है? सूरह सॉरी सही मुस्लिम की जो हदीस है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकब्बुर की जो डेफिनेशन बताते हैं वो हक को नाहक करना या दूसरे को अपने से हकीर समझना। तो ये दूसरे को अपने से हकीर समझना, उसको नीचा देखना, ये तकब्बुर है। किब्र, गुरूर, एरोगेंस, ये तकब्बुर है। ये बीमारी उसके अंदर छुपी हुई थी, मतलब कि वो सोच रहा था कि वो बेहतर है। पहली बार तो उसने सोचा भी अपने तरह से कि आग बेहतर है मिट्टी से, ये उसका सोचना था, ये उसका सोचना था। तो ये उसने एक तो अपने अंदाज में सोचा, दूसरा चलो ठीक है कि अगर आग बेहतर होती भी मिट्टी से जैसे कि उसने सोचा तो भी ये शुक्र का बाइस होना चाहिए कि अल्लाह ताला ने जो नियामत दी हो इंसान को या जिन्नों को उस पर शुक्र करना चाहिए, ना कि गुरूर करना चाहिए। ये गुरूर इब्लीसियत का गुरूर है जो कुफारे मक्का के अंदर भी था। हमने अभी आपसे कहा था वाजे करेंगे, कुफार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकजीब क्यों कर रहे थे? जाहिर तो कर रहे थे कि आप हमें मौजजा दिखाइए, आप रसूल हैं तो मौजजा दिखाइए। तो अब मौजजा वो जाहिर कर रहे थे, मौजजा नहीं दिखा रहे तो हम ईमान नहीं ला रहे। लेकिन क्या ये वाकईतन यही रीज़न था? नहीं, उनके अंदर किब्र छुपा हुआ था कि वो सोच रहे थे कि वो जो उनकी वजाहत है, उनकी शानो शौकत है, उनकी अजमत है और उनकी चौधराहट है और वो एलीट लोग हैं, एलीट ग्रुप से बिलोंग करते हैं, तो वो अगर मोहम्मद की बात मान लेंगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो उनकी बर्तरी कबूल करनी होगी और उनके अंडर में आना होगा। तो ये चीज़ उनको रोक रही थी, वहाँ का जो एलीट क्लास था उनको रोक रही थी ये चीज़ कि हम अब मोहम्मद को अपने से बढ़तर कैसे कबूल कर लें सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो ये गुरूर, ये तकब्बुर, ये एरोगेंस उनके अंदर था। उसी कॉन्टेक्स्ट में देखिए ये बात आदम और इब्लीस की आ गई कि जो ये जो मतलब अपने को बेहतर समझने की आदत है ना, ये इब्लीसियत है। ये इब्लीस ने ऐसा समझा था कि वो बेहतर है आदम से, तो उसने सजदा नहीं किया। क्या ये इब्लीस अपने दो लोगों को बहकाने का जो उसने अल्लाह से वादा करके वहाँ रुखसत हुआ था, तो क्या उसमें कामयाब नहीं है? अब देखो कितने सारे इंसान में ये इब्लीसी इब्लीसी सिफत पाई जाती है। कोई कोई रंग की बुनियाद पे अपने को दूसरे से बेहतर समझता है, कोई ज़ुबान की बुनियाद पे, कोई बिरादरी की बुनियाद पे और कोई जगह की बुनियाद पे कि वो अमेरिका में रहता है तो दूसरा बांग्लादेश में रहता है तो अमेरिकन बेहतर है, और कोई मैं फला बिरादरी से हूँ अपनी बेटी का निकाह उस अदना बिरादरी वाले से कैसे कर दूँ। हाँ, और कोई कहता मैं फला कॉलेज फला यूनिवर्सिटी से पढ़ा हुआ हूँ, वो मेरे बराबर कहाँ है, वो तो फला यूनिवर्सिटी से पढ़ा हुआ है, मेरे पास फला फला डिग्री है, उसके पास वो नहीं है। और मैं अपनी बेटी का निकाह एक शॉपकीपर से छोटे से दुकानदार से कैसे कर दूँ? ये इब्लीसियत है। इंसान अपने को बेहतर समझ रहा है और दूसरे को अदना।
ये इब्लीस ही काम है। तो इब्लीस ने ये किया था कि उसने सोचा कि मुझे आग से अल्लाह ताला ने बनाया है और हाँ आदम को मिट्टी से बनाया है, तो मैं सजदा कैसे उसकी बर्तरी कैसे कैसे मान लूँ। तो उसने रीज़न दिया। क्या रीज़न दिया? कि मैं उससे बेहतर हूँ इसलिए मैं नहीं करूँगा। अब ये देखा जाए तो रैशनल थिंकिंग है, ठीक है, लॉजिकल उसका जवाब था। लेकिन अल्लाह ताला के सामने मोती फरमा बरदार होना अक्लमंदी है, ना कि ये अक्लमंदी है। हाँ, आदम अलैहि सलाम और इब्लीस में क्या डिफरेंस था? आप देखिए कि बहुत सारी चीज़ दोनों में कॉमन थी, बस यही एक डिफरेंस था। क्या चीज़ें कॉमन थी? देखिए, अल्लाह ताला ने आदम अलैहि सलाम को भी बनाया, इब्लीस को भी बनाया। आदम अलैहि सलाम को भी इज्जत बख्शी और इब्लीस को भी बख्शी। आदम अलैहि सलाम से भी गलती हुई और इब्लीस से भी गलती हुई। आदम अलैहि सलाम से भी तो हुई थी, अल्लाह ताला ने मना किया था उनको फल खाने के लिए जन्नत में, लेकिन दरख्त खाने से मना किया था, दरख्त में से खाने से मना किया था, लेकिन वो उस दरख्त में से उन्होंने खा लिया था। दोनों से गलती हुई। अब ये सब दोनों साथ साथ जा रहे हैं, ठीक है। फिर आदम अलैहि सलाम से जब गलती पे उनसे क्लैरिफिकेशन मांगा गया, या तो उनको आगाह किया गया कि आदम क्या मैंने तुम्हें मना नहीं किया था उस शजर के पास जाने से, तो क्या हुआ? वो फौरन पलटे, वो रिटर्न हुए, वो अल्लाह ताला की तरफ उन्होंने रुजू किया और तौबा किया। रब्बना ज़लमना अनफुसना, ए हमारे रब, हमने अपनी जानों पर जुल्म कर डाला, यानी हमसे गलती हो गई, आप हम पर रहम कर दीजिए और हमको माफ़ कर दीजिए। पलटे, यहीं पर इब्लीस जुदा हो जाता है आदम अलैहि सलाम से। इब्लीस से भी गलती, उसने इनकार किया, गलती हुई, ठीक है। जब अल्लाह ताला ने उससे रीज़न मांगा तो उसने क्या किया? अड़ गया और क्या जवाब दिया? कि मैं बेहतर हूँ इससे इसलिए मैं सजदा नहीं करूँगा, ठीक है। दोनों में क्या डिफरेंस आया? कि आदम अलैहि सलाम से भी गलती हुई, इब्लीस से भी गलती हुई, लेकिन इब्लीस अपनी गलती पर अड़ गया और उसने तकब्बुर किया। ये लफ्ज़ आया है इब्लीस के लिए। और आदम अलैहि सलाम से गलती हुई लेकिन वो अड़े नहीं, उन्होंने तौबा किया। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं ना कि सारे के सारे इब्न आदम खतात हैं, सब सब के सब खतावार हैं, और बेहतरीन खतावार गुनाहगार वो है जो तौबा कर ले। तो यहाँ पर कहा गया गुनाहगार एक बार गुनाह करने वाला नहीं, बार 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 और बार बार गुनाह करने वाला। हर इंसान से गलती होगी, एक नहीं बार बार होगी, लेकिन अगर हर बार वो अल्लाह की तरफ पलटे तो फिर अल्लाह ताला उसे माफ़ कर देता है। तौबा सच्ची हो जानी चाहिए, तौबा तो नफसों जिसको कहा गया, तौबा सच्ची होगी तो अल्लाह ताला माफ़ कर देगा। तो इब्लीस और आदम अलैहि सलाम में ये डिफरेंस है। अब हमें और आपको ये तय करना है कि हम इब्लीस की सुन्नत पर अमल करेंगे कि आदम अलैहि सलाम की सुन्नत पर। गलती आदम अलैहि सलाम से हुई, वो पलटे, हमसे भी जब गलती हो जाया करे तो सरेंडर हो जाया करें और तौबा किया करें और अपने रब से माफ़ी मांगा करें। इंसानों का मामला है तो उनसे माफ़ी तलब किया करें। और अगर गलती करके अड़ गए तो जान लीजिए कि इब्लीस की सुन्नत पर अमल कर डाला। अगली आयत में है, कौला अराई टका हादल्लदी करम तालैया लई नखर तनी इला योमिल कियामती ला तनिकन नदुर्रियतहु इल्ला कलीला। उसने मजीद कहा, ज़रा देखो तो उसको जिसको तूने मुझ पर फजीलत दी है, अगर तू मुझे मोहलत दे दे क़ियामत के दिन तक, तो मैं उसकी पूरी नस्ल को काबू में करके छोड़ूंगा सिवाय बहुत थोड़े से लोगों के। अल्लाह ताला ने आगे फरमाया कि उसने कहा कि उसको जिसको आपने मुझ पर फजीलत दे रखी है, करम तलब दाया है, कि मुझ पर जो फजीलत दी है, तो अगर आप क़ियामत के दिन तक मुझे ये छूट दे दें, तो मैं क्या करूँगा? मैं इसकी पूरी नस्ल को, पूरी ज़ुर्रियत को क्या करूँगा? अपनी काबू में ले लूँगा।
यहाँ पे लाह तनिकन ना लफ्ज आया है, हनक, हनक मीन्स हनक से बना, हनक मीन्स होता है किसी पर छा जाना, डोमिनेट हो जाना, पूरी तरह से काबू में ले लेना। और एहतनाक का मतलब ये भी होता है कि चट कर जाना, पूरा ख़त्म कर देना, पूरा का पूरा नुकसान पहुंचा देना, पूरी तरह से उसको जड़ से उखाड़ कर फेंक देना। तो ये माना होता है। तो यहाँ पर जो लाह निकन आया है तो इसका यही माना है कि मैं पूरी आदम की पूरी नस्ल के ऊपर छा जाऊंगा और उसको बर्बाद करके छोड़ दूंगा, उनको चट कर जाऊंगा सिवाय थोड़े से लोगों के। ये अब आप देखिए इसमें एक तो पॉइंट ये रेज हो रहा है कि अल्लाह ताला की नाफरमानी की, उसने किब्र किया, मगर अल्लाह ताला की रहमत से अभी भी उसको इतनी उम्मीद है कि वो अपनी कोई अर्जी लगाएगा और वो मतलब सुनी जाएगी, वो ग्रांट होगी। तो उसने एक अर्जी पेश कर दी कि आप मुझे बस मुझे थोड़ी सी मोहलत दे दीजिए, क़यामत के दिन तक मुझे मोहलत दे दीजिए कि मैं इसकी पूरी नस्ल को एकदम अपने काबू में कर लूं और पूरी तरह से इनके ऊपर छा जाऊंगा और बस बहुत थोड़े लोगों को छोड़कर सबको मैं बहका कर छोड़ूंगा और इनको बर्बाद कर दूंगा। अब ये भी क्या था, ये भी गलती करके गुनाह करके अड़ जाने वाली आदत ही है कि इंसान क्या करता है, जैसे ऐसे मतलब इंसान भी करता है, तो इब्लीस ने किया था कि अपनी जो गलती है उसको मानने के बजाय सामने वाले को जिम्मेदार ठहराता है, इसकी वजह से मेरे साथ ऐसा हो गया। अब अल्लाह ताला ने उसको अपनी रहमत से मायूस कर दिया, अल्लाह ताला ने धुतकार दिया और नाफरमानी करने की वजह से, तो उसने उसको और जलन हो गई आदम अलैहि सलाम से। अब वो जलन में बोलने लगा कि जिस आपने इसकी वजह से मेरे साथ ऐसा किया। तो यही यही इब्लीस इब्लीस की इस सुन्नत पर भी इंसान अमल करते हैं कि जब गलती होती है तो अपनी गलती मानने के बजाय सामने वाले से जलने लगते, नफरत करने लगते कि इसकी वजह से मेरा ये नुकसान हो गया। तो ये भी इब्लीस की सुन्नत है। और इब्लीस ने अल्लाह ताला से ये गुजारिश की कि आप मुझे मोहलत दे दीजिए तो मैं इनको पूरी तरह से बर्बाद कर दूंगा। उस वक्त इब्लीस के पेशे नज़र ये तो था कि आदम अलैहिस्सलाम और उनकी ज़ुर्रियत में मतलब गुनाह करने की भी आज़ादी है, तो उन उसका जो जो पहलू है गुनाह करने वाला वो तो उसकी नज़र में था, लेकिन उसमें जो अल्लाह ताला की मोहब्बत और अल्लाह ताला से कुर्ब करने वाली जो सिफत है वो उसके पेश नज़र नहीं था। कि बहुत से अल्लाह के ऐसे बंदे होंगे जो इब्लीस की और औलाद इब्लीस की एक नहीं मानेंगे और अपने रब के होकर रहेंगे, और आदम अलैहि सलाम को जिस तरह अल्लाह ताला ने बुजुर्गी दी है वो बुजुर्गी बहुत लोगों में होगी और वो नहीं मानेंगे। वो उसके उसने वो उसको इग्नोर कर रहा था कि बस वो थोड़े से लोगों को छोड़कर बाकी सबको अपने काबू में ले लूँगा। अगली आयत है, कौल अधब फमन तबिअका मिन्हुम फइन्ना जहन्नम जज़ाउकुम जज़ाअ मौफूरा। अल्लाह ने फरमाया जाओ, दफ़ा हो जाओ, उनमें से जो भी तेरी पैरवी करेंगे तो यकीनन तुम सब की सज़ा जहन्नम होगी, वाफर सज़ा। अब कहा यह कौला इज़हब, अल्लाह ने कहा जाओ, जाओ का मतलब पैर से चल कर जाना नहीं, मुफस्सरीन इसको वाज़े करते हैं, इमाम राज़ी भी और दीगर मुफस्सरीन भी, कि पैर से चल कर जाना नहीं, ये एक तरह का दुत्कारना है कि निकल जाओ, दफा हो जाओ यहाँ से। फरमाया कि दफा हो जाओ, जो भी तुम्हारी पैरवी करेंगे तो यकीनन तुमको भी और उन सबको भी जहन्नम में ठूस दूंगा। तो जो बहुत काफ़ी सजा है तुम्हारे लिए, तुम सब के लिए, तुम सबको जहन्नम में डाल दूंगा। तो अल्लाह ताला ने वाज़े कर दिया कि ठीक है तुमको मोहलत है, लेकिन अगर तुम्हारी मानी जिन्होंने आदम की औलाद में से तुम्हारी जिन लोगों ने भी मानी तो जहन्नम तो है ही, बहुत काफ़ी जगह ऐसो की तुम जैसो की कि वहाँ पर मैं उन सबको डाल दूंगा। अगली आयत है, वस्तफ़ज़िस मन इस्तता'ता मिन्हुम बिसौतिक, और तू फिसला ले जिस पर तेरा बस चलता है उनमें से अपनी आवाज़ से। व अजलिब अलैहिम बिखैलिका व रजिलिका व शारिकहुम फिल अमवाली वल औलादि वअइदहुम, और चढ़ा ला उन पर अपने सवारों को और प्यादों को और शरीक बन जा उनके मालों में और औलाद में और उनसे जो चाहे वादा कर।
वमा यदुम शैतान इल्ला गुरूरा, और नहीं वादा करता उनसे शैतान मगर धोखे का। अब अल्लाह ताला ने फरमाया वस्तफ़ज़िज़ कि और तू फिसला ले बहका ले जिसको चाहे इनमें से जिस पर तेरा बस चले। तो इसका मतलब हो गया कि मतलब इस्तफ़ज़ाज़ का मतलब होता है कि कमज़ोर पड़ जाना, कदम फिसल जाना, लड़खड़ा जाना, लुढ़क जाना। फज उस बकरी को बच्चे को कहते हैं जो अभी बिल्कुल न्यू बॉर्न है और उसके पैरों में इतनी कमज़ोरी है कि अभी वो अपनी पूरी ताकत से खड़ा भी नहीं हो सकता है। तो वो जैसे उसके कदम से लड़खड़ाएंगे, डगमगाएंगे, तो उसको फज बोलेंगे। तो फरमाया कि तो जिन लोग जो लोग कमज़ोर होंगे तो तू उसको उनको फिसला ले, उनके कदम को लड़खड़ा ले, और जितना तुम्हें तुझे अपना बस चलाना है चला ले अपनी आवाज़ से भी। सौतिक यहाँ पे लफ्ज़ आया है, अपनी आवाज़ से भी। तो आवाज़ से यहाँ पे जो मुफस्सिरीन की मुराद है, मुफस्सिरीन की जो अंदाज़ है वो ये कि इसमें वो तमाम शैतानी आवाज़ें आ गईं, गाना बजाना, म्यूजिक, शोरगुल, और जो अल्लाह ताला की राह से डेविएट करने की जितनी भी चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें इसमें आ गई कि वो मतलब शैतानी आवाज़, इबलीसी आवाज़ है। अब दौरे हाजिर में जो म्यूजिक और ना जाने क्या क्या किस तरह से अल्लाह ताला की राह से डेविएट करने के इतने आलात आ गए हैं, तो वो सारे आलात जो है शैतानी आवाज़ है, इब्लीस की आवाज़ है जिससे वो राहे हक से डेविएट करता है औलाद आदम को। और जो फरमाया कि और चढ़ा ला अपने सवारों को और प्यादों को, बिखैलिका वरजिलिका, तो इसमें इब्लीस को एक डाकू की तरह उसके मंजर कशी की जा रही है कि गोया वो एक डाकू है। जैसे एक डाकू अपनी पूरी टोली को लेकर निकलता है, उसमें सवार भी होते हैं, प्यादे भी होते हैं, और फिर लूट मार करते हैं और लोगों को तबाह बर्बाद करके फिर पलट कर निकल जाते हैं। तो इस तरह इब्लीस जो है एक डाकू, और उसकी पूरी जो जुर्रियत है, जो औलाद इब्लीस हैं, वो फिर डाकुओं की हैसियत से हैं कि आदम अलैहि सलाम की जुर्रियत पर, उनकी औलाद पर इस तरह से छापा मारेंगे, डाका डालेंगे, और उनके ईमान को चट कर जाएंगे और उनके अमाल को गारत मतलब करवा देंगे। इब्लीस का जोर नहीं है कि वो कर दे, ये इंसान की अपनी मर्जी है कि उस इब्लीस की आवाज़ को सुनता और इसे उसकी पैरवी करता है। तो और आगे जो फरमाया कि और हाँ शरीक बन जाओ उनके मालों और औलाद में, व शारिकुम फिल अमवाली व औलाद। अब माल और औलाद में शरीक बनाने के मुख्तलिफ माना हम लोग ले सकते हैं। एक तो माल और औलाद में शरीक इस तरह से भी समझ सकते हैं कि एक इंसान माल कमाता है और वो खुद अपनी मेहनत करता है, लेकिन शैतान को पूरे टाइम अपना शरीक, अपना साझी बनाए रहता है कि खर्च ऐसी जगह पे करता है जहाँ पे अल्लाह ने मना किया है, और शैतान जो है चाहता है खर्च ऐसी जगहों पे करता है, और हराम हलाल कमाने के साथ साथ हराम कमाता है। यानी कमा तो खुद रहा है लेकिन मान रहा है इब्लीस की, मान रहा है शैतान की, वो जो कान में जो उसके गलत बातों को डाले दे रहा है वो उसकी मान रहा है। तो पूरे टाइम गोया वो मतलब अपने माल में शरीक किया हुआ है, अपनी औलाद की परवरिश इस तरह से कर रहा है कि गलत बातों का हुक्म दे रहा है, गलत बातें सिखा रहा है, नुकसानदेह बातें सिखा रहा है, और अल्लाह ताला की राह से इनहराफ वाली चीज़ों को फ़ायदे की चीज़ें बता रहा है। तो ये गोया औलाद में शिरकत हो गई कि मतलब इंसान की शैतान के साथ जो रिश्तेदारी है, ये इस किस्म का जो नाता है, ये इस किस्म का जो ताल्लुक है, वो गोया साझेदारी है। वो अपने साझेदारी किए हुआ शैतान से कि कमा रहा है माल इंसान, और पाल रहा है और परवरिश कर रहा है, सारी मुश्किलें उठा रहा है औलाद को पालने के लिए खुद इंसान, वालिद वालिदा, लेकिन उसको सिखा रहे क्या जो कि जो कुछ अल्लाह ताला ने मना किया है। तो गोया शैतान को पूरे टाइम अपना कंपेनियन बनाया हुआ है, उसको अपना साजी, अपना शरीक बनाया हुआ है कि वो अमल उसकी बात पे भी कर रहा है।
तो इस तरह से भी साझी हो गया माल और औलाद में इंसान का शैतान और इब्लीस, और इस तरह से भी साझी हो गया कि इंसान हराम कमाता है और अपनी औलाद को कभी कभी अपने माबूदाने बातिल के नाम पर उनका नाम रख देता है और कभी कभी उनकी बलि चढ़ा देता है। तो ये सब भी शिरकत हो गई। और एक लतीफ़ सा इशारा कम्युनिज्म की तरफ है, नज़रिया इश्तराकियत की तरफ भी है कहीं ना कहीं। तो इस तरह से माल और औलाद में शरीक करने के लिए कहा, अल्लाह ताला ने कहा कि अपने प्यादों को और अपने सवारों को चढ़ा ला और शरीक बन जा उनके माल और औलाद में, इस तरह से शिरकत कर ले तू। और जो चाहे वादे कर ले और नहीं करता शैतान उनसे कोई वादा सिवाय धोखे का। तो शैतानी वादे क्या हैं कि अभी गुनाह कर लो, अल्लाह गफूर है रहीम है माफ़ कर देगा। ऐसी बातों का हुक्म देना जो जो गुनाह की है वो कहता है अल्लाह तो रहीम है माफ़ कर देगा, और कत्ल का के लिए उकसा रहे हैं कि तुम क़िसास से बच जाओगे, तुम सज़ा से ऐसे से बच जाओगे और तुम ये प्लान करो बच जाओगे। तो गुनाह की बातें सिखाना और फिर उसे कहना कि तुम निकल जाओगे, तुम नुकसान नहीं उठाओगे, ये क्या है? शैतानी वादे हैं, शैतानी वादे हैं जो कि बिल्कुल धोखे के होते हैं। दुनिया और आखिरत दोनों में उसका खसारा सामने आता है, और अगर दुनिया में ना आए तो आखिरत में तो आना ही आना है। अगली आयत है, इन इबादिल्लाह अलैहिम सुल्तान, यकीनन मेरे बंदों पर तुझे कोई इख्तियार नहीं होगा, वकफ अबी रब्बी का वकीला, और काफ़ी है तेरा रब बतौर कारसाज। अल्लाह ताला ने जो ये फरमाया कि लैसा लका अलैहिम सुल्तान, कि कोई भी तुम पर कोई मेरे बंदों पर कोई इख्तियार नहीं होगा, इसका एक तो मतलब ये हो गया कि मेरे सारे बंदों को तुम मतलब बहका लोगे, ऐसा नहीं हो सकेगा, और तुम खाली बहका सकते हो, ऐसा नहीं कर सकते कि तुम उनसे रॉन्ग करवाने की कुदरत तुम्हारे अंदर हो, तुम ये नहीं कर सकते। और यहाँ पे इन इबादी मेरे बंदे जो कहा गया, इससे ये भी इशारा निकलता है कि अपने मखसूस बंदों के बारे में बात कर रहा है। अल्लाह ताला बहुत ही रहमत के साथ इस लफ्ज़ का इस्तेमाल करता है, जब बहुत मोहब्बत और शफ़क़त वाला अंदाज़ जहाँ पर होता है वहाँ इबादी मेरे बंदे ऐसे करके अल्लाह ताला कहता है। तो यहाँ पर जो कहा जा रहा है कि मेरे बंदों पर तेरा कोई अख्तियार नहीं होगा, तो इसका ये मतलब भी निकल रहा है कि जो मेरे नेक सालेह बंदे होंगे उस पर तेरी एक नहीं चलेगी, वो तुझे पहचान जाएंगे और तुझे तेरी सुन्नत पर कभी अमल नहीं करेंगे। और फरमाया कि और अल्लाह काफ़ी है तेरा रब बतौर कारसाज, यानी अपने नेक बंदों के लिए अल्लाह ताला बहुत बहुत काफ़ी है कारसाज, वो उनको गुमराही से बचाकर हिदायत की तरफ कैसे ले जाना है वो अल्लाह ताला जानता है, और वो करता है और उसको उनको साथ रहता है। और शैतान के दाव से, शैतान के दा सारे जाल से उनको कैसे बचा लेता है, उसके लिए अल्लाह ताला बहुत और बहुत काफ़ी है। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि वकफा बी रब्बी का वकीला, अल्लाह ताला बहुत काफ़ी है बतौर कारसाज अपने सालेह बंदों के लिए। तो ये था आज का दरसे कुरान। अब वक्त बिल्कुल इजाज़त नहीं देता, वक्त ख़त्म हो रहा है, ये हो गया है, इसलिए हम लोगों को यहाँ पर वाइंड अप करना होगा। हम लोगों ने आज आयत नंबर 62-65 जाना दरसे कुरान में, सूरह बनी इसराइल की। आज के लिए इतना ही, अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हम सब को कुरान मजीद पढ़ने समझने अमल करने गैरों तक पहुँचाने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला कुरान मजीद के ज़रिए हमारी दुनिया और आखिरत दोनों संवार दे। आमीन या रब्बल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।